या मैटलैब स्क्रीन इज अवेलेबल टू यू ऑल ऑफ यू। यस सर। यस सर। ओके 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 थैंक्स। तो चलिए मैं इसको जरा सा पहले सीएलसी कर देता हूँ। हाँ जी बताइए कितने वेरिएबल है मैं वर्कस्पेस के अंदर। 1 2 3 4 5 7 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
जानेंगे, है ना। फर्स्ट वी विल स्टडी सम न्यू कमांड्स, सो लेट गो वन बाय वन। देयर इज वन कमांड हु, डब्ल्यू एच ओ। सो हु मीन्स हाउ मेनी वेरिएबल्स आर अवेलेबल इन आवर वर्क स्पेस, है ना। सो दिस कमांड कैन हेल्प यू। सो इफ यू विल प्रेस एंटर, then your variables are A, B, C, D, E, F, X. These are the seven variables I have made. So, who means it will give you all the variables available in the workspace. Correct. Now, one more command is there. W, H, O, S. Whose. If you press enter, so variables are appearing with some more detail. You know, these are the name of the variables A, B, C, D, E, F, X. These are the size of the variables. Size of the variables, then bytes and class attributes. You know? So, who commands just give the names of the variables, but whose command gives their sizes and memory space, you know, and class type, etc. That gives us. So who and whose are the two commands that can be used for the variables available in the memory. Okay. Chaliye, one more command. One more command is let I start. Let I am calling x. What is x over here? So x is having how many values? X is having 503 values. X is having 503 values total. चलिए मैं एक वेरिएबल बना लेता हूँ या मैं अभी क्लियर कर देता हूँ. Let I am clearing all the variables. So there is no variable in the workspace now. By CLC command the screen is also cleared. So now everything is clear. Command window is clear and workspace is also clear. So I am making a new variable. Let z is my variable. And or let z is my variable or let x is my variable. Or I am defining that x equal to, that I am defining as x equal to minus 6 pi. With an increment of let point 1 up to 6 multiplied by pi. So x equal to minus 6 pi to 6 pi. So first value is minus 6 pi and last value is plus 6 pi with a default increment of 0.1. So this is my first value. What output you will get from this? You will get a vector which is starting from minus 6 pi with a default increment of 0.1 and the last value is 6 pi. Correct. So, how many values you will get? So, by pressing enter, you are getting 377 values. You are getting 377 data points for the vector x. 377 data points. Correct. Suppose, now you do a command like this. The another variable let y. So y equal to, I am writing sine of x. So how many data points for y will be available? Again, 377 data points will be there. And if I put a semicolon over here, then those data points will not be available on the screen. They will be calculated in the memory.
ना, मेमोरी में कैलकुलेट हो गए, राइट, बट आई हैव पुट ए सप्रेस ऑपरेटर ओवर हियर, सो दैट्स व्हाई इट इज नॉट अवेलेबल. इफ आई कॉल y, देन यू कैन सी दैट द 377 पॉइंट्स आर हियर, ना, दीज आर द 377 पॉइंट्स. ओके, तो मैंने क्लियर कर दिया, है ना, वेरिएबल्स आर अवेलेबल. इफ आई प्लॉट x, y and press enter, then you are seeing a graph over here, but that graph is not visible to you, है ना, आपके सामने वही आ रही होगी, कौन सी स्क्रीन, ब्लैक स्क्रीन आ रही होगी अभी आपको. यस सर, ब्लैक आ रहा है, ब्लैक आ रहा है ना. तो चलिए मैं जरा सा इसको शेयर कर देता हूँ, मुझे उसमें कुछ बताना है. तो चलिए मैंने कर दिया इसको न्यू शेयर में ही मैंने ग्राफ को शेयर कर दिया. सो आई थिंक फिगर 1 शेयर. हाँ, ये अब बताएं, अब आपको दिख रहा है ग्राफ, है ना. तो अब इस ग्राफ को देखिए, इस ग्राफ की स्टार्टिंग कहाँ से हो रही है, एक्स एक्सिस पे देखें तो इसकी स्टार्टिंग इस पॉइंट से हो रही है. तो इस पॉइंट को आप कितना बोल सकते हैं, या मैंने कितना दिया था स्टार्टिंग पॉइंट, -6π, है ना. पाई की वैल्यू 3.14, तो 6 × 3.14 तो लगभग 18 के आसपास आ जाएगा. तो ये देखिए -20 से थोड़ा सा पहले, यानी कि ये -18 रेडियन, है ना, ये रेडियन में एंगल है, नॉट इन डिग्रीज. तो ये -18 रेडियन से स्टार्ट होके और ये +18 रेडियन तक जा रहा है ना. तो मैंने अपनी रेंज को डिफाइन किया है -18 रेडियन टू +18 रेडियन, और मुझे क्या मिल रहा है, एक ग्राफ मिल रहा है, आई एम गेटिंग ए ग्राफ. और ये ग्राफ मुझे किस कलर में मिल रहा है, यहाँ पे फिलहाल ब्लू कलर में लाइंस आ रही हैं आपके पास, है ना, ब्लू कलर्स में लाइंस आ रही है. सपोज मैटलैब आपको फैसिलिटी देता है कि बहुत सारे ग्राफ होते हैं, तो आपको डिफरेंट कलर्स में उनको इंडिकेट करना है, हाईलाइट करना है. तो आप क्या कर सकते हैं, अभी ये स्क्रीन को मैं फिलहाल, चलिए आप बताइएगा जैसा भी होगा. अभी आपको एक मिनट, जैसे मैं रिज्यूम शेयर करता हूँ, तो अभी आपको क्या दिख रहा है स्क्रीन पर, जरा बताइए. स्क्रीन सिंग है, स्टॉप, कुछ भी नहीं दिख रहा होगा, है ना. ओके, एक सेकंड, नाउ यू आर सीइंग द मैटलैब विंडो. यस सर. ओके, है ना. तो चलिए, अभी मैंने प्लॉट एक्स वाई लिखा था, अब मैं प्लॉट एक्स वाई की जगह पर देखिएगा मैं क्या लिख रहा हूँ. प्लॉट एक्स वाई कॉमा और ब्रैकेट में मैं डाल रहा हूं लेट आर, है ना, R for red. तो अभी यदि मैं इस कमांड को एग्जीक्यूट करूं, है ना, इस कमांड को यदि मैं एग्जीक्यूट करूं प्लॉट एक्स वाई आर, तो अगेन मेरे सामने एक फिगर बन के आएगी, है ना. मैं जैसे ही एंटर प्रेस करूंगा तो मेरे सामने एक फिगर बन के आएगी, और वो फिगर आपको दिखाने के लिए मैं अभी कर देता हूं सपोज न्यू शेयर, और न्यू शेयर में मैं फिगर को आपको शेयर करता हूँ. देखिए अब आपको ग्राफ कौन से कलर में दिख रहा है, रेड कलर में दिख रहा होगा. यस सर, रेड कलर में दिख रहा है ना, पहले ये ब्लू कलर में आ रहा था, तो अभी यहाँ पर ये रेड कलर में आ रहा है, करेक्ट, सेम ग्राफ. तो मैं जरा सा इसको मिनिमाइज करता हूँ, और एक सेकंड, मैं जरा शेयर का फंक्शन देख लूँ, पॉज शेयर. अच्छा देखिए, मैं पॉज पर क्लिक करूँ तो अभी आपको क्या दिख रहा है, जरा बताइए स्क्रीन पे क्या दिख रहा है आपको फिलहाल, कौन सी विंडो दिख रही है आपको. ग्राफ वाली सर. हैं, ग्राफ वाली दिख रहा है सर. नहीं, फिगर वाली दिख रही है या मैटलैब वाली दिख रही है. फिगर वाली दिख रही है ना. ओके, एक सेकंड, मैं जरा चेंज करके देखता हूँ. रिज्यूम शेयर. अच्छा, अब क्या दिख रहा है, अभी भी वही दिख रहा है सर. फिगर वाली विंडो है सर. फिगर वाली विंडो है, ठीक है. अच्छा, और मेरे पे तो कुछ भी नहीं दिख रहा. एक सेकंड, और अब क्या दिख रहा है. मैटलैब विंडो.
ठीक है, तो अब इसमें देखिए मैंने कमांड्स को हल्का सा फिर चेंज किया, R R फॉर रेड था है ना, G फॉर ग्रीन, ऐसे ही चलते हैं मैटलैब में कलर्स, C फॉर श्यान है ना। तो मान लीजिए अभी कलर को रेड ही रहने देते हैं, लेट द कलर इज रेड, लेकिन मैंने इसके आगे एक लगा दिया, सपोज एक मैंने इसके आगे लिख दिया X, थोड़ा सा RX मैंने लिख दिया मान लीजिए इस पर, तो RX लिखने के बाद में इस कमांड को यदि मैं एग्जीक्यूट करूं दोबारा से, रन करने के लिए क्या कमांड है मेरे पास, एंटर प्रेस करूंगा, कमांड विंडो में तो एंटर से ही रन हो जाता है और एडिटर विंडो में F5 से रन होता है ना। तो जैसे ही मैंने इस कमांड को रन किया, तो रन करने पर मुझे एक फिगर विंडो मिली, और वो फिगर विंडो आपको मैं शेयर कर दे रहा हूँ ना, दैट फिगर विंडो आप देखेंगे, और आउटपुट में जो चेंजेस आपको नजर आए वो बताइए, क्या चेंजेस नजर आ रहा है आपको आउटपुट में? सर क्रॉस आ गया है लाइन की जगह, लाइन की जगह पर क्रॉस आ गया है। तो ये क्रॉस क्यों आया, क्योंकि मैंने कमांड में क्या दे दिया था, आर, और आर के बगल में क्रॉस दे दिया था मैंने, है ना, आर के बगल में मैंने क्या दे दिया था, क्रॉस दे दिया था। तो मैं जरा सा उसी कमांड को आपको फिर से दिखाता हूँ, एक सेकंड, मैंने आर के बगल में क्या दे दिया था, क्रॉस दे दिया था, है ना, क्रॉस। अच्छा अब मान लीजिए मैं इसी कमांड को फिर से एग्जीक्यूट करूं, तो अब देखो आर का मतलब तो कलर है, यानी कि पहली वाली फिगर तो कलर को रिप्रेजेंट करती है, तो मैंने यदि आर की जगह जी कर दूंगा तो ग्रीन कलर में ग्राफ आ जाएगा, और यहाँ पे मैंने एक्स किया हुआ है, तो X से क्या हुआ, क्रॉस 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 लग गया पूरे में, पूरे ग्राफ में जहां पर भी था वहां क्रॉस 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 आ गया। यदि मैं क्रॉस की जगह पर मान लीजिए मैं लगा देता हूं ये वाला ट्रायंगल सिंबल ना, क्या लगा दिया मैंने, ट्रायंगल सिंबल लगा दिया, अपर ट्रायंगल है ना। अब ऐसे बहुत सारे ट्रायंगल होते हैं, अपर ट्रायंगल, लोअर ट्रायंगल, लेफ्ट ट्रायंगल, राइट ट्रायंगल, है ना। लेफ्ट ट्रायंगल कैसे लगेगा, लेफ्ट ट्रायंगल ऐसे लग सकता है, ये लेफ्ट ट्रायंगल हो गया, राइट ट्रायंगल ऐसे लगाया जा सकता है ना। तो इस तरह से ट्रायंगल्स लगाए जा सकते हैं, है ना। इसी तरह से मान लो मैंने सर्किल लगा दिया, सपोज मैं ये कर दिया, तो सर्किल सर्किल आने लग जाएगा, जैसे जैसे क्रॉस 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 आया था तो सर्किल सर्किल आने लग जाएगा, ट्रायंगल में ट्रायंगल ट्रायंगल आपको नजर आने लग जाएंगे, अपर ट्रायंगल, लोअर ट्रायंगल, कई सारे ऑप्शन है ना। अब इन ऑप्शन को आप कहाँ तक याद रखेंगे ना, फिर भी थोड़ा बहुत मेमोरेबल है, तो इसके लिए भी एक हेल्प बताऊंगा मैं आपको, तो उस हेल्प से आप सिंबल वगैरह को कोई याद करने की जरूरत नहीं है, यू कैन सी दोज सिंबल्स फ्रॉम मैटलैब विंडो इटसेल्फ। तो अभी इसमें एक चीज और बता रहा हूँ कि पहला जो सिंबल है वो तो कलर को रिप्रेजेंट करता है, दूसरा सिंबल आपकी स्टाइल्स को दे रहा है, मतलब प्लॉट सिंबल्स हैं, पहला कलर, दूसरा सिंबल, सिंबल में क्रॉस सिंबल हो सकता है, सर्किल सिंबल हो सकता है, ट्राइंगल सिंबल हो सकता है, डायमंड सिंबल हो सकता है, कोई स्क्वायर सिंबल हो सकता है, स्क्वायर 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 आने लग जाए, तो स्क्वायर के लिए क्या करना पड़ेगा, मुझे कैपिटल एस यूज होता है, या एस स्मॉल कर लो या कैपिटल कर लो, एस एस से यूज होते स्क्वायर स्क्वायर आने लग जाएगा, है ना, लाइक दैट। तो चलिए अभी फिलहाल इसको सर्किल ही रहने देते हैं। तो पहला फिगर कलर को और पहला लेटर कलर को रिप्रेजेंट करता है, दूसरा लेटर प्लॉट सिंबल को रिप्रेजेंट करता है, और एक तीसरा लेटर और होता है जो लाइन स्टाइल को रिप्रेजेंट करता है। तो मान लीजिए मैंने दे दिया डैश, है ना, और डैश के बाद भी मैंने दे दिया या डैश ही रहने दो, है ना, तो मेरी लाइन जो है डैश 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 के फॉर्म में आने लग जाएगी, है ना, डबल डैश भी दे सकता हूँ, है ना, डबल डैश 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 के फॉर्म में आ जाएगी, या डैश डॉट दे सकता हूँ, डैश डॉट डैश डॉट डैश डॉट, है ना, इस तरह से भी आने लग जाएगी। तो कई सारे इसमें परमिटेशन कॉम्बिनेशन हो सकते हैं। तो चलिए जरा सा इसको मैं रन करता हूँ, मैंने एंटर प्रेस किया, एंटर प्रेस करते ही मुझे विंडो दे जाएगी और आपके लिए मुझे करनी पड़ेगी शेयर, तो मैंने चलिए उसको आपको शेयर कर दिया। बताइए क्या देख रहे हैं आप स्क्रीन पर, बड़ा कर देता हूँ थोड़ा, अब स्क्रीन थोड़ा बड़ा होके दिख रही है? यस सर, यस सर। तो देखिए कलर, कलर में सर, तो पहला सिंबल कलर जी था, तो जी की वजह से तो ग्रीन कलर आया, ठीक है, दूसरा सिंबल मेरा सर्किल सर्किल था, तो ये देखो सर्किल सर्किल आ गए बहुत सारे, और तीसरा सिंबल मेरा लाइन स्टाइल का था, तो देखो लाइन आ गई डैश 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 करके, ये लाइन बन रही है, तो लाइन भी बने। तो इस तरह से क्या होता है, हमारे ग्राफ की या हमारे प्लॉट की क्वालिटी को हम थोड़ा सा प्रेजेंटेबल बना सकते हैं,
थोड़ा सा रिच बना सकते हैं, है ना, फ्रॉम रिसर्च पॉइंट ऑफ व्यू. जब आप किसी पेपर में अपने प्लॉट्स को या ग्राफ्स को रिप्रेजेंट करते हैं तो आपको एक ही विंडो के अंदर कई सारे ग्राफ्स दिखाने पड़ते हैं, है ना. तो उन ग्राफ्स की डिफरेंशिएशन करने के लिए, थोड़ा प्रेजेंटेबल बनाने के लिए, आप उनको डिफरेंट कलर दे सकते हैं, डिफरेंट प्लॉट सिंबल दे सकते हैं. किसी में सर्किल दे दिया, किसी में ट्राइंगल दे दिया, किसी में स्क्वायर दे दिया, लाइक दैट. और उनकी लाइन स्टाइल को भी चेंज कर सकते हैं, है ना. तो ये सब जो चीजें हैं ये थोड़ा सा आपके प्लॉट्स को रिच बनाने के लिए, ठीक है. तो चलिए मैं इसको जरा सा बंद कर देता हूँ और मैं वापस वहीं पे आ रहा हूँ, मैटलैब विंडो पे आ रहा हूँ. तो मैटलैब विंडो पे आने के लिए मुझे फिर से न्यू शेयर करना होगा. मैं दोबारा से मैटलैब विंडो पे आ रहा हूँ. दोबारा से आपको मैटलैब विंडो दिखाई दे रही है, ठीक है. तो अब देखिए मैं जो आपको एक कमांड बता रहा हूँ जिसका नाम है हेल्प कमांड, है ना. आप कहीं भी फंस जाए मैटलैब में, थोड़ा सा हेल्प कमांड आपको काम करती है. तो आप हेल्प कमांड लेकर के, अब जैसे मान लो आपको हेल्प चाहिए, किस कीवर्ड पे आपको हेल्प चाहिए. यू वांट हेल्प ऑन द प्लॉट, है ना, प्लॉट पे आप हेल्प चाहते हैं मान लीजिए. तो जैसे ही आप एंटर प्रेस करेंगे तो देखिए आपको क्या दिखाई देता है स्क्रीन पर, बहुत सारा मैटर दिखाई दे रहा है. अब इस मैटर को मैं जरा सा ऊपर स्क्रॉल करता हूँ, ये देखिए ऊपर मैंने स्क्रॉल किया, ये पूरी की पूरी हेल्प खुल गई है उसके पीछे. और देखिए यहां से दिखाता हूं मैं आपको, देखो मैंने क्या लिखा था स्क्रीन पर, हेल्प प्लॉट, मतलब मैं प्लॉट के बारे में हेल्प लेना चाह रहा था. तो इसने मुझे क्या हेल्प दी, प्लॉट एक्स वाई, है ना. तो ये प्लॉट कमांड क्या करती है, दो वेक्टर्स को प्लॉट कर देती है, एक्स और वाई, है ना, वाई वर्सेस वेक्टर एक्स प्लॉट कर देती है, ठीक है. इसने ये भी हेल्प दे दी है. यदि हम प्लॉट के अंदर एक्स वाई ना लिख के सिर्फ वाई लिखेंगे तो एक्स वेक्टर को अपने आप अज्यूम कर लेगी, तो इस तरह से भी हो सकता है. अब देखो जो मैंने आपको कलर बताए थे, तो देखो कलर भी यहाँ पे दिए हुए हैं, B फॉर ब्लू, G फॉर ग्रीन, R फॉर रेड, है ना, Y फॉर येलो, W फॉर व्हाइट, K फॉर ब्लैक. तो ये कलर सिंबल हैं जो आप डिफरेंट कलर्स के लिए यूज कर सकते हैं, ठीक है. अब यहाँ पे देखिए डॉट मतलब पॉइंट, आपके ग्राफ में डॉट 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 आ जाएगा. सर्किल हमने यूज किया था, है ना, क्रॉस मार्क हमने यूज किया. तो अब आप इन सब चीजों की प्रैक्टिस घर पे कर सकते हैं, है ना. प्लस से आपके प्लस सिंबल आ जाएंगे, डी से डायमंड आ जाएगा, एस से स्क्वायर आ जाएगा, अपर ट्राइंगल, लोअर ट्राइंगल, लेफ्ट ट्राइंगल, है ना, ये सब आ जाएंगे. पेंटागन आ जाएगा आपके ग्राफ में, पेंटागन बन जाएंगे, है ना, फाइव साइड फिगर. एच से हेक्साग्राम बन जाएगा. तो ये प्लॉट सिंबल्स हो गए, कई सारे सिंबल हैं, है ना, काफी सारे 10-12 सिंबल हैं और किसी एक ग्राफ के अंदर 12 फिगर हैं. तो आप 12 सिंबल अलग अलग लेके उनको रिच बना सकते हैं. सिमिलरली यहाँ पे लाइन स्टाइल है, यदि आप डैश लगाएंगे तो सॉलिड लाइन बनेगी, है ना. कोलन आप यूज करेंगे तो आपका डॉटेड लाइन बनेगी, है ना. अब कोलन का मतलब, वैसे कोलन का मतलब क्या था, रेंज ऑपरेटर था जो हमने आपको बताया था, है ना. तो यहाँ पर कोलन का मतलब डॉटेड लाइन से रख हो जाएगा. डैश डॉट लाइन बन जाएगी, डैश डैश डबल डैश लाइन बन जाएगी, ठीक है. तो ये हमारी लाइन स्टाइल है. तो कुछ भी मेमोराइज करने की जरूरत नहीं है, सीधा हेल्प में जाइए. और कभी आप भूल भी जाते हैं तो आपको यहाँ से उसके सिंबल्स मिल जाएंगे, ठीक है. तो चलिए अभी मैं जरा सा एक सिंबल यूज करता हूँ. मान लीजिए कि मैं मैजेंटा यूज करना चाहता हूँ तो मैं एम यूज करूंगा, ठीक है. और मान लीजिए मैं अपर ट्राइंगल यूज करना चाहता हूँ, है ना, अपर ट्राइंगल, या मैं पेंटाग्राम यूज करना चाहता हूँ सपोज, तो मैं क्या यूज करूंगा, एम पी और डैश डैश लाइन यूज करनी है तो डबल डैश, तो एम पी डबल है डबल डैश, ठीक है. तो मैं जरा सा कमांड विंडो पे आ जाता हूँ, दोबारा से उसी कमांड को लेता हूँ मैं, और उसी कमांड में मैंने करा दिया, देखिएगा, M for magenta, P for pentagon और dash dash for line, ठीक है. इस कमांड को मैंने एग्जीक्यूट किया, एग्जीक्यूट होते ही मेरी फिगर विंडो बन गई, है ना. अब वो फिगर विंडो आपको तो नहीं दिखाई दे रही है, मैं जरा शेयर कर देता हूँ. तो जैसे ही मैंने इसको देखिए शेयर किया, तो फिगर वन मैंने शेयर किया, आपको दिखाई देने लग जाएगा. बताइए स्क्रीन पर कुछ दिख रहा है? यस सर. हाँ, तो देखिए एम फॉर मैजेंटा, तो आप मैजेंटा कलर देख पा रहे हैं, और पेंटागन भी देखो आपको दिख रहे हैं, फाइव साइडेड फिगर बनी है ना सब जगह, ये जो सिंबल बने वो फाइव साइडेड फिगर पेंटागन बन गया है. और लाइन का स्टाइल कैसा है, हमने डबल डैश दिया था, तो लाइन का जो स्टाइल है वो डबल डैश इस तरह से आ. तो मेरे ख्याल से क्लियर हो गया होगा कि इन चीजों को हम अपने
प्रेजेंटेशन को रिच बनाने के लिए किस प्रकार से यूज कर सकते हैं। ठीक है, इसमें कोई डाउट हो तो अभी पूछ ले कोई। प्लॉट कमांड मैंने काफी डिटेल में डिस्कस किया है प्लॉट कमांड को, क्योंकि ये कमांड काफी हमारे लिए यूजफुल होती है ना। कभी भी रिसर्च पेपर में प्लॉट्स बनाने हो मैटलैब के थ्रू तो ये बहुत हेल्प करते हैं फंक्शंस। तो कोई डाउट अभी तक? नो डाउट है ना। सर सर ये जो फिगर बने जो भी ग्राफ है उनमें जो फिगर्स को फिगर्स के बीच में जो डिस्टेंस है वो किस पैरामीटर में वेरी कर रहा है? जैसे कि ऊपर कॉर्नर ऊपर देखें या नीचे देखें तो डिस्टेंस बहुत कम है, फिर बीच में डिस्टेंस अधिक है, दो जो भी फिगर्स है वो किस पैरामीटर में वेरी कर रहा है या फिर ऐसे ही बनता है? नहीं, ये ऑटोमेटिकली बन रहा है मैटलैब के अंदर जो भी डिफॉल्ट चीजें हैं। जैसे कि मान लो आप ये कहना चाह रहे हैं कि ये जो दो सिंबल हैं इनके बीच में जो डिस्टेंस है और यहाँ पर जो दो सिंबल हैं उनके बीच में जो डिस्टेंस है वो वेरी कर रही है, वो कहना चाह रहे हो? हाँ सर। यही है तुम्हारा क्वेश्चन? हाँ सर। हाँ, तो इसको नहीं, इसको अभी नहीं कंट्रोल कर सकते। इसको भी कंट्रोल कर सकते हैं लेकिन उसके लिए थोड़ा हमें ज्यादा डेप्थ में जाना पड़ेगा, है ना। तो मेरे ख्याल से अभी फिलहाल इसको हम नहीं डिस्कस कर रहे हैं, केवल हम ये डिस्कस कर रहे हैं कि इस तरह से चीजें कलर में सिंबल्स में और लाइंस के फॉर्म में आ सकते हैं ना। तो आप देखें टॉप और बॉटम पे थोड़ा सा आपको डेंसिटी बढ़ गई है पेंटागन्स की, यही कहना चाह रहे हैं ना आप? तो इसको हम लोग देखेंगे नेक्स्ट जाएंगे। तो फिलहाल मैं इसको वापस मैटलैब विंडो को शेयर कर रहा हूँ आपको दोबारा से। तो मैंने ये कर दिया न्यू शेयर और मैटलैब विंडो पर मैं आ गया। मैटलैब विंडो पर आते ही मैंने इसे शेयर कर दिया। क्या देख पा रहे हैं स्क्रीन पर? आपको मैटलैब विंडो दिख रही है फिलहाल, है ना? यस सर। हाँ, यू आर सीइंग द मैटलैब विंडो। ओके, चलिए अब एक और काम करते हैं। हमने प्लॉट कमांड को थोड़ा सा डिटेल में समझ लिया। अब मान लीजिए मैं थोड़ा सा पहले ना बोर्ड ले लेता हूँ। मान लीजिए मैं बोर्ड के माध्यम से सो दैट आई एम डूइंग इन न्यू शेयर शेयरिंग बोर्ड। यस, बोर्ड इज विजिबल फॉर यू? यस सर। ओके, बोर्ड इज विजिबल है ना। तो अब इस बोर्ड के अंदर मान लीजिए मैंने लिखा y इक्वल टू x स्क्वायर माइनस 5x प्लस 6। ठीक है, ये क्वाड्रेटिक इक्वेशन है। तो अब इसमें आप देखिए x स्क्वायर का कोफिशिएंट कितना है 1 और x का कोफिशिएंट कितना है माइनस 5 और 6 जो है वो कोफिशिएंट लास्ट कोफिशिएंट है x की पावर 0 का। एक तरह से कह सकते हैं ये x की पावर 0 का कोफिशिएंट है। तो इसको जो मैं मैट्रिक्स में बंद कर दूं 1 माइनस 5 6, ठीक है, तो मैटलैब की नजर में 1 माइनस 5 6 का मतलब एक पॉलीनोमियल है। 1 माइनस 5 6 का मतलब क्या है? एक पॉलीनोमियल है। तो इस पॉलीनोमियल के यदि मुझे रूट्स कैलकुलेट करने हो, इस पॉलीनोमियल्स के मुझे क्या कैलकुलेट करने हो? रूट्स कैलकुलेट करने हो, मान लीजिए। तो जरा बताइए इसके रूट्स वैसे होंगे क्या x स्क्वायर माइनस 5x प्लस 6 के? इसको ऐसे लिख सकते हैं हम x माइनस 3 इंटू x माइनस 2, ऐसे लिखा जा सकता है। इसको फैक्टराइज करेंगे यदि मिडिल टर्म स्प्लिटिंग से तो क्या बन जाएगा x माइनस 3 मल्टीप्लाइड बाय x माइनस 2 इक्वल टू 0। तो x की वैल्यू क्या आ जाएगी 3 और, ठीक है। अब मान लीजिए मेरे पास एक पॉलीनोमियल है, मान लीजिए मेरे पास एक पॉलीनोमियल है टी क्यू माइनस 37.89t और उसके बाद है माइनस 36739.24 इक्वल टू 0। ठीक है, अब ये कैसा पॉलीनोमियल है? ये क्यूबिक पॉलीनोमियल है, ठीक है, क्यूबिक पॉलीनोमियल है। तो इसके कितने रूट्स होंगे?
इसके रूट्स की जो नंबर होगी वो थ्री रूट्स होंगे इसके, क्यूबिक पॉलीनोमियल्स के थ्री रूट्स होंगे। ये स्क्वायर पॉलीनोमियल था, क्वाड्रेटिक पॉलीनोमियल था, तो इसके कितने रूट मिले थे हमको? दो रूट मिले थे। तो मैटलैब की टर्म में यदि मुझे इस पॉलीनोमियल को सॉल्व करना है, मान लीजिए, तो मैं कैसे करूंगा मैटलैब से सॉल्व? सबसे पहले तो मैं इस पॉलीनोमियल को एक वेक्टर के फॉर्म में रिप्रेजेंट करूंगा। तो देखो मेरा वेक्टर कैसे बन जाएगा, टी क्यूब का कोफिशिएंट कितना है 1, और इसका कोफिशिएंट कितना है, ये टी का कोफिशिएंट है। तो ये हमें ध्यान रखना होगा कि टी क्यूब के बाद में टी स्क्वायर का कोफिशिएंट लेना है, टी क्यूब टी स्क्वायर। अब यहाँ पर टी स्क्वायर है नहीं, तो टी स्क्वायर का कोफिशिएंट हम कितना मानेंगे, 0, और टी क्यूब टी स्क्वायर, टी स्क्वायर के बाद टी टू पावर 1, टी टू पावर 1 का जो कोफिशिएंट है वो कितना हो गया 37.89, और उसके बाद टी टू पावर 0 का जो कोफिशिएंट है वो कितना हो गया -36739.24। ये मैंने ब्रैकेट बंद कर दिया, स्क्वायर ब्रैकेट बंद कर दिया। तो ये मेरा क्या बन गया, मतलब की नजर में पॉलीनोमियल बन गया। फिर इस पॉलीनोमियल को मुझे क्या करना है, सॉल्व करना है ना, इसके रूट्स निकालना है। आपको जरा सा मैटलैब विंडो पर वापस जा रहा हूँ, ठीक है, मैटलैब विंडो पर मैं वापस जा रहा हूँ और इसको थोड़ा सा मैं आपको सॉल्व करके दिखाता हूँ। लेट आई एम गोइंग टू न्यू शेयर अगेन द मैटलैब शेयर। यस, आपको मैटलैब विंडो दिख रही है? यस सर। यस, है ना। तो सबसे पहले क्वाड्रेटिक पॉलीनोमियल को हम सॉल्व करेंगे। तो चलिए एक पॉलीनोमियल बना देते हैं पहले। तो मान लेते हैं कि पॉलीनोमियल को हम x वेरिएबल के नाम से बनाते हैं, है ना, या y वेरिएबल से बना देते हैं, बना सकते हैं। या पॉलीनोमियल है तो चलो इसको p नाम से बना देते हैं, लेट p इज अ पॉलीनोमियल। तो p इक्वल टू मैंने बना दिया एक स्क्वायर ब्रैकेट के अंदर, मैंने क्या लिया था x स्क्वायर माइनस 5x प्लस 6। तो मैं क्या लिख सकता हूँ, 1 स्पेस माइनस 5 स्पेस 6। ये किसको रिप्रेजेंट कर रहा है, पॉलीनोमियल वेक्टर को रिप्रेजेंट कर रहा है, 1 - 5 6। ये पॉलीनोमियल हो गया, पहले प्रेजेंट किया। तो देखिए एक वेक्टर बन गया 1 - 5 6। अब इस वेक्टर को मुझे सॉल्व करना है, इसके रूट्स फाइंड करने हैं। तो रूट्स फाइंड करने के लिए मुझे क्या करना है, सिंपली मुझे रूट्स टाइप करना है। आई विल टाइप रूट्स, और किसके रूट्स निकालने हैं मुझे, पॉलीनोमियल के रूट्स निकालने हैं, और पॉलीनोमियल का नाम क्या है, p है। तो मेरी सिंपल कमांड होगी रूट्स p। जैसे ही मैं प्रेस एंटर करूंगा तो देखिए मुझे आंसर क्या मिल रहा है, मुझे आंसर मिल रहा है, पहला आंसर 3 है, दूसरा आंसर 2 है। तो इस पॉलीनोमियल के जो रूट्स हैं वो 3 और 2 हैं, करेक्ट। अब इसी प्रोसेस को हम दूसरे वाले केस में करते हैं। मान लीजिए q हमारा पॉलीनोमियल है, तो q इक्वल टू हमने बना दिया, अब जो क्यूबिक पॉलीनोमियल था उसके जो वैल्यूज थी, तो क्यू क्यूब का जो कोफिशियंट था वो 1 था, टी स्क्वायर का कोफिशियंट क्वेश्चन में दिया हुआ नहीं था तो वो 0 हमने मान लिया, टी का कोफिशियंट हमने ले लिया -37.89, ठीक है, और जो लास्ट कोफिशियंट था वो हमने ले लिया 36739.24, यही था। तो ये हमारा एक क्यूबिक पॉलीनोमियल बन गया, है ना। इसको मैं कैसे पढ़ूंगा, एक्स क्यूब -0x²-37.89x+36739.0। मुझे क्या करना है, सॉल्व करना है। तो सॉल्व करने के लिए क्या कमांड है, रूट्स, और रूट्स मुझे किसके निकालने हैं, क्यू के। मैंने ब्रैकेट में डाल दिया क्यू, जैसे ही मैंने प्रेस एंटर किया मुझे कितने आंसर मिलने चाहिए, क्योंकि ये क्यूबिक पॉलीनोमियल है तो मुझे 3 आंसर्स मिलने चाहिए। मैंने प्रेस किया, देखिए आंसर आपको 3 मिल रहे हैं। पहला आंसर है -33.6237 प्लस 0 टाइम्स आयोटा, है ना, इसका मतलब ये रियल आंसर है क्योंकि आयोटा में 0 लगा हुआ है, तो ये रियल वैल्यू है इसकी। दूसरा आंसर है जो है वो है 16.8118 प्लस 28.64609 आयोटा, है ना। तो ये इमेजिनरी आंसर है, कॉम्प्लेक्स नंबर आई है आपको, है ना, कॉम्प्लेक्स नंबर है ये। और सिमिलरली जो अगली है वो भी कॉम्प्लेक्स नंबर है ना, तो ये पेयर्स में रूट है, है ना, कॉम्प्लेक्स नंबर के। तो इसमें एक रूट रियल है और दूसरा रूट कॉम्प्लेक्स है।
तो इस तरह से हम पॉलिनोमियल्स को सॉल्व कर सकते हैं। तो अभी तक हमने दो चीजों को समझा है, एक तो प्लॉट के अंदर कैसे हम चीजों को रिच बना सकते हैं, और दूसरा मैंने पॉलिनोमियल को हम मैटलैब के अंदर कैसे सॉल्व कर सकते हैं। तो अभी मैंने टू डिग्री का पॉलिनोमियल एग्जांपल दिया है, जैसे आपका पॉलिनोमियल 10th डिग्री का भी है, 8th डिग्री का भी है, 7th डिग्री का भी है, किसी भी डिग्री का है ना, तो उसको आप सॉल्व कर सकते हैं। यदि आपका 10th डिग्री का पॉलिनोमियल है तो आपके 10 आंसर आ जाएंगे, है ना। अब उनमें से कुछ आंसर रियल हो सकते हैं, कुछ कॉम्प्लेक्स हो सकते हैं। तो कहीं पर भी इसकी यदि आपको ऐसी रिक्वायरमेंट कहीं नहीं पड़ जाती है सॉल्व करने के लिए, तो यू कैन यूज दिस दिस फंक्शंस इन योर प्रोग्राम्स। तो यहाँ तक कोई डाउट पॉलिनोमियल के सोल्यूशन में? ठीक है, गुड। चलिए अब एक चीज और बता रहे हैं आपको, उसको क्लियर कर देते हैं फिलहाल, है ना। तो एक फंक्शन और बताने के बाद फिर हम एक पजल खेलेंगे अभी, है ना। उस पजल का आपको आंसर देना होगा, फिर उस पजल को मैं मैटलैब से सॉल्व करके बताऊंगा आपको, है ना। तो चलिए हम सबसे पहले एक फंक्शन पढ़ लेते हैं। लास्ट क्लास में भी मैं आपको बता रहा था डीआईएजी फंक्शन, है ना, डीआईएजी। तो इसका मतलब होता है डायगोनल, है ना। तो यदि हम किसी मैट्रिक्स का डायगोनल डिफाइन कर दें, है ना, डायगोनल, तो वो बाकी एलिमेंट्स को जीरो जीरो मानकर भी एक मैट्रिक्स बनाया जा सकता है। तो फॉर एग्जाम्पल मान लो कि मैं एक मैट्रिक्स बनाना चाहता हूँ, लेट द मैट्रिक्स नेम इज कैपिटल ए, इक्वल टू मैंने लिखा डी आई ए जी, और इसे मैंने बंद कर दिया। अब मैंने डायगोनल एलिमेंट दे दिए। अब मान लेते हैं कि जो डायगोनल एलिमेंट है वो है 100, पहला एलिमेंट 100, दूसरा एलिमेंट सपोज 45 है, तीसरा एलिमेंट मान लेते हैं कि सपोज 98 है, चौथा एलिमेंट मान लेते हैं 67 है, पांचवा एलिमेंट मान लेते हैं कि वो 65 है। ये पांच एलिमेंट मैंने दे दिए, ठीक है, 100, 45, 98, 67, 65, ये अपने मन से दे दिए मैंने जो भी। अब आप इसे प्रेस एंटर करेंगे तो आप आउटपुट पे जरा नजर मारिए, क्या आउटपुट आपको मिल रहा है। यू आर गेटिंग ए 5x5 मैट्रिक्स, है ना, इसमें रो भी 5 है और आपके कॉलम भी 5 है, और जिसके डायगोनल एलिमेंट्स, है ना, तो जिसके डायगोनल एलिमेंट्स क्या है, 100, 45, 98, 67, 65, ठीक है। अब इस मैट्रिक्स के अंदर कुल कितने एलिमेंट हैं, 25 एलिमेंट है, है ना। मान लीजिए मैं इसी कमांड्स में एक एलिमेंट और बढ़ा दूं, सपोज मैंने लिख दिया -77, तो अब मुझे कैसा मैट्रिक्स मिल गया, 6x6। अब इसमें टोटल एलिमेंट्स कितने हो गए, 36 एलिमेंट्स हो गए, है ना। अब देखो 36 एलिमेंट्स को 6x6, 6 जा 36 होता है, 9 जा भी 36 होता है, 49 भी 36 होता है, 12 भी 36 होता है, 18 भी 36 होता है, बहुत सारे 36 के फैक्टर्स बन सकते हैं, है ना। 36 के बहुत सारे फैक्टर हो सकते हैं, 6x6, है ना, 9x4, 12x3, 18x2, 36x1। तो मैं इस मैट्रिक्स को, मैटलैब मुझे कमांड दे रही है कि आई कैन अरेंज दीज 36 वैल्यूज इन माई ओन वे, जैसा मैं चाहूं वैसे ही अरेंज कर सकता हूं। तो एक नई कमांड बता रहा हूं आपको जिसका नाम है रीशेप। क्या नाम है इसका, रीशेप। तो रीशेप का मतलब है हम अपने मैट्रिक्स को रीशेप कर सकते हैं, उसके नंबर ऑफ रोज और कॉलम्स को चेंज कर सकते हैं अपने स्टाइल के। तो रीशेप किसको रीशेप करना चाहते हो, मैट्रिक्स ए को रीशेप करना चाहते हो तो ए लिखना पड़ेगा, ठीक है, एक को रीशेप करना चाहते हो। अब ये कितना है, 6x6 में है, और आप इसे रीशेप करना चाहते हो सपोज 9x4 में, तो आप लिखोगे 9,4, ब्रैकेट बंद कर दोगे, है ना। तो इस कमांड का क्या मतलब है, आप मैट्रिक्स ए को रीशेप करना चाहते हैं 9 रोज में और 4 कॉलम्स में। प्रेस एंटर, देखिए आपको क्या आंसर मिल रहा है। Are you getting the 9 rows? Count करिए 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 row आ रही है आपके पास। You are getting the 9 rows and you are getting the 4 columns.
और देखो एलिमेंट आपके वही हैं 145, 98 वही सब एलिमेंट्स है, तो आपने इसको 9x4 में क्या कर लिया है, अरेंज कर लिया है। और यदि आप 9x4 की जगह 4x9 लिखते है ना, देन इट इज आल्सो पॉसिबल, प्रेस कर दीजिए, अब आपकी 4 रोज हो गई, 9 कॉलम्स हो गए, ठीक है। अब यदि आप इसको ऐसे लिखते 12, 3 तो 12x3 में रिशेप हो जाएगा। तो आर यू गेटिंग माई पॉइंट, ए मैट्रिक्स कैन बी रिशेप्ड इनटू डिजायर्ड नंबर ऑफ रोज एंड डिजायर्ड नंबर ऑफ कॉलम्स, ठीक है, कोई डाउट यहां तक? एक बार समराइज करता हूं, मैंने अब तक 4 चीजें आपको बता दी हैं, है ना, एक मैंने रिशेप कमांड बता दी है, ठीक है, एक मैंने आपको प्लॉट के रिस फंक्शन बता दिए हैं, एक मैंने पॉलिनोमियल को सॉल्व करना बता दिया है, और मैंने एक आपको चीज बता दी है, क्या बता दिया, डायगोनल, डायगोनल मैट्रिक्स कैसे बनाया जाता है, डायगोनल एलिमेंट्स देकर, ठीक है। और अब हम एक पजल करने वाले हैं, तो उस पजल को मैं जरा सा आपको बोर्ड के माध्यम से पहले आपसे पूछना चाहूंगा, फिर आप आंसर देंगे, फिर हम उसको सर रीशेप एक बार फिर से बता दीजिए, सर रीशेप नहीं आई है। ओके ओके, चलिए मैं दोबारा से बताता हूँ, लेट मैं इसको क्लियर कर लेता हूँ, है ना, मैं सारे मैट्रिक्स को वर्क स्पेस से हटा देता हूँ, सब कुछ खाली है। मैंने एक मैट्रिक्स बनाया, सपोज जेड, जेड इक्वल टू, सपोज मैंने लिखा लेट द फर्स्ट वैल्यू इज 1 विथ ए इंक्रीमेंट ऑफ 5 एंड लेट द लास्ट वैल्यू इज 5, कितने वैल्यूज आ गए टोटल बताओ, 100 वैल्यू में रही होंगे, है ना, तो जेड के अंदर कितनी वैल्यूज हैं, 100 वैल्यूज हैं, और रो कितनी है जेड के अंदर, 1, कॉलम कितने हैं, 100, तो जेड का साइज क्या है, 1/100 को कई तरह से अरेंज कर सकते हैं, रिशेप कर सकते हैं, जैसे 100 को मैं 25 इंटू 4 कर सकता हूँ, 25 चौका 100 होते हैं, 50 दूनी 100 होते हैं, 10 टेन 100 होते हैं, है ना, तो मान लीजिए मैं इसको 10x10 में रिशेप करना चाहता हूँ, सपोज मेरी कमांड क्या होगी, है ना, आई विल राइट सिंपली रिशेप, रिशेप, है ना, RESHAPE, रिशेप, किसको रिशेप करना है, जेड को रिशेप करना है, कितनी रोज में रिशेप करना है, 10 रोज में रिशेप करना है, कितने कॉलम्स में करना है, 10 कॉलम्स में करना है। देखो 100 वैल्यूज थी पहले, वो सारी वैल्यूज एक ही रो में आ रही हैं, ये देखो 1, 6, 11, 16 ये सब एक रो में आ रही हैं, अब ये 10 रो में आएंगी और 10 कॉलमों में एडजस्ट हो जाएंगी, तो जैसे ही मैं प्रेस एंटर करूंगा तो ये देखिए 10x10 का आपका मैट्रिक्स बन गया है ना। अब मैंने कोई वेरिएबल तो दिया नहीं था, इसलिए मैटलैब ने अपनी तरफ से एक डिफॉल्ट वेरिएबल बना दिया जिसका कि नाम आंसर है, ये मैं पहले ही बता चुका हूँ, यदि आप कोई वेरिएबल नहीं देंगे तो मैटलैब अपनी तरफ से वेरिएबल बना देता है। तो ये देखिए वही वैल्यूज आपकी जो है 1, 6, 11, 16 वही 100 वैल्यूज अब आपकी 10 रोज और 10 कॉलम के फॉर्म में अरेंज हो गई हैं। 20×5 होते हैं कि नहीं, तो इसको 20x5 में भी अरेंज कर सकते हैं, ये देखिए 20x5 में अरेंज हो जाएगा, ये देखिए अब आपकी 20 रो बन गई है और 5 कॉलम बन गए। तो मेरे ख्याल से जिन्होंने पूछा है क्लियर हो गया आपको, यस सर, यस सर, गुड। तो अब मैं आपको वापस जा रहा हूँ, जरा बोर्ड पे जा रहा हूँ, है ना, आई एम गोइंग ऑन द बोर्ड, न्यू शेयर कर देता हूँ बोर्ड, इसे क्लियर कर लेते हैं पहले। चलिए अब आपके लिए एक पजल है ना, इस पजल के माध्यम से हम एक फंक्शन को समझेंगे तो थोड़ा सा इंटरेस्ट भी आ जाएगा, है ना, सिंपल सी पजल है, आपने सुनी भी होगी, कोई नई पजल नहीं है, ठीक है, जिसने सुनी हो तो भी कोई बात नहीं है। तो पजल यह है कि एक व्यक्ति है ना, उसके पास उसके जो है वो जो है गायों का व्यापार करता है, ठीक है, उसके पास बहुत सारी काव हैं और उसके पास 7 उसके जो है बेटे हैं, 7 सन्स हैं उसके, है ना, एक बंदा है, उस बंदे के 7 सन्स हैं, ठीक है, 7 बेटे हैं और वो गायों का व्यापार करता है, उसके पास बहुत सारी गायें हैं, तो उसके पास 49 काव हैं, ठीक है। अब इसकी उम्र ज्यादा हो चली है तो ये चाहता है कि मैं अपने बेटों में गायों का बंटवारा कर दूं, है ना, डिस्ट्रीब्यूशन, डिवीजन चाह रहा है,
ठीक है, क्या चाह रहा है? डिवीजन। अब डिवीजन में उसकी कंडीशंस है, कंडीशंस ये हैं, तो पहले तो वो उसे अपनी गायों का आइडिया है, उसने अपनी गायों पे नंबर डाल रखे हैं, है ना, गाय नंबर वन, गाय नंबर टू, गाय नंबर थ्री, है ना, ऐसे करके उसने नंबर डाल रखे हैं और 49 तक नंबर उसने डाल रखे हैं, 49 गाउज हैं। सुन पा रहे हैं ना आप सब लोग मुझे? यस सर। हाँ, क्वेश्चन को ठीक से सुनेंगे पजल को तो आंसर भी उसी हिसाब से जल्दी देंगे। तो उसके पास 49 गाय हैं और उनके नंबरिंग है 1 to 49, ठीक है। अब जो पहली वाली गाय है उसका नंबर 1 है, तो वो 1 kg मिल्क या 1 liter मिल्क देती है, कुछ भी मान लीजिए लीटर या केजी, है ना। जो 49 वाली काउ है वो 49 लीटर मिल्क देती है या 49 केजी मिल्क देती है। सिमिलरली जो 30 नंबर की काउ होगी वो 30 लीटर मिल्क देती है या 30 केजी मिल्क देती है, मतलब जिस काउ का जो नंबर है वो उतना ही केजी मिल्क देती है पर डे। अब ये बंदा डिस्ट्रीब्यूशन चाहता है अपने सातों बेटों में, इक्वल डिस्ट्रीब्यूशन चाहता है कि सभी को बराबर तो मिल्क मिले, इक्वल अमाउंट ऑफ मिल्क, पहली कंडीशन है। डिस्ट्रीब्यूशन कुछ इस प्रकार से हो कि उन्हें इक्वल अमाउंट ऑफ मिल्क मिले और दूसरा उन्हें इक्वल नंबर ऑफ काउज मिले, इक्वल नंबर ऑफ काउज मिले, मतलब उनको काउ भी बराबर बराबर मिले और उनका मिल्क भी बराबर बराबर हो। तो ये यदि आपको करना है तो आप कैसे करेंगे? आप में से कोई इसका आंसर बताए, सोचिए जरा एक मिनट और फिर आंसर दीजिए। क्वेश्चन क्लियर है? सर कितने में बांटना है? हाँ, क्या कह रहे हैं सर? कितने में डिस्ट्रीब्यूट करना है नंबर? क्वेश्चन दोबारा बोल दीजिए। हाँ, उसके 7 बेटे हैं, है ना। ओके, 7 सन है तो 7ों में डिस्ट्रीब्यूट करना है ना। गाय 49 है, बेटे 7 हैं और हर गाय उतना ही मिल्क देती है जितना उसका नंबर है और कंडीशंस हैं कि इक्वल अमाउंट ऑफ मिल्क मिले, इक्वल अमाउंट ऑफ काउज हो। ये आपको डिवीजन करना है, तो हाउ विल यू डिवाइड, दिस इज माय क्वेश्चन। थोड़ा सुना इसके बारे में? हाँ, सुना होगा निश्चित रूप से, ये बहुत ही जनरल क्वेश्चन है। कभी कभी 7x7 के सर मैट्रिक्स बनाते थे, सेंटर के लास्ट कॉलम में 1 पुट करते थे, इसमें ऐसा ही है सर कुछ? हाँ, है ना, बिल्कुल आपको सही कुछ याद आ रहा है। तो इसको जो है उसके बाद याद नहीं आ रहा सर क्या करते हैं। करते थे सक्सेस। ठीक ठीक, मैं बताता हूँ, मैं बताता हूँ। अभी आप लोग थोड़ा सा और कोई बताए कुछ, किसी को कुछ और आइडिया आ रहा हो? मैं जरा इसे क्लियर कर देता हूँ फिलहाल। हाँ जी, किसी और को कोई आइडिया? बहुत जस्ट सिंपल एक इंटरेक्शन टाइप का है, तो आप लोग को यदि आइडिया है तो जरूर बताइए। तो किसी ने जैसे आइडिया दिया कि हम 7x7 की मैट्रिक्स बनाएंगे, है ना, क्योंकि 49 उनको हमें डिवाइड करना है, तो ये कितना हो गया, 5, 6, 7, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, है ना। इसी तरह से इसको हम ऐसे डिवाइड कर सकते हैं, 3, 4, 5 और ये आपका 6 और ये आपका 7, ऐसे ही तो डिवाइड होगा, करेक्ट। इसको थोड़ा सा और बढ़ा देते हैं, हाँ जी, मैट्रिक्स दिख रहा है आपको? यस सर। 7x7, तो अभी मैं थोड़ा सा मैनुअली करूंगा पहले आपके सामने, उसके बाद मैं इसको मैटलैब से करूंगा, है ना। तो किसी ने मुझसे कहा कि 7x7 का मैट्रिक्स बनाएंगे, बिल्कुल सही कहा, है ना, क्योंकि 49 हैं और 7 हैं तो 7x7 या 49 होता है। और फिर आपने कहा कि गायों के नंबर कहाँ से स्टार्ट हैं, 1 से लेके 49 तक हैं, 49 वाली 49 लीटर मिल्क है, 1 वाली का 1 लीटर मिल्क है। तो इसके लिए एक मतलब मेथड है जो मैनुअली पहले समझते हैं मेथड, उसमें हम क्या करते हैं, आपने पढ़ा भी होगा ऐसे 10th 11th की क्लास में भी कहीं पे, ये पजल मैजिक स्क्वायर था, मैजिक स्क्वायर कहते हैं शायद इसको। हाँ, तो उसमें ये रहता है ना। तो उसमें हम क्या करते हैं,
जैसे तीन कॉलम हम इधर से छोड़ दें, तीन कॉलम इधर से छोड़ दें, तो हम पहले कॉलम में वन से स्टार्ट करते हैं, ठीक है। और जब हम टॉप पे हैं, तो टॉप पे आने के बाद हम क्या करते हैं, यदि हम टॉप पे होंगे तो हम सीधे सीधे डाउन जाकर के राइट हो जाएंगे, है ना, डाउन राइट। तो डाउन राइट का मतलब है हम वन से सीधे नीचे जाएंगे, और नीचे जाने के बाद हम यहाँ राइट हो जाएंगे टू। बात समझ में आ रही है, वन टू लाइन से चलेगा। अब टू के बाद हमको हमको कोशिश हमेशा ये करनी है कि हमें डायगोनली चलना है ना, ये हमारा रूल है कि डायगोनली चलना है। तो टू के बाद में डायगोनल कितना है, थ्री, थ्री के बाद में डायगोनल कितना है, फोर, है ना। अब वन के बाद में डायगोनल था नहीं ऊपर, इसलिए हमने नीचे आकर के राइट हुए थे, तो टू थ्री फोर। अब हम बिल्कुल राइट साइड में आ चुके हैं, तो यदि हम राइट साइड में होंगे तो हम क्या हो जाएंगे, लेफ्ट अप। तो जैसे फोर पर हम हैं, तो फोर से सीधे लेफ्ट आएंगे और अप हो जाएंगे, यानी कि फाइव आ जाएगा यहां पर। फाइव के बाद फिर हम डायगोनली चलेंगे, सिक्स सेवन। अब सेवन के बाद यहाँ पे जगह नहीं है, तो हम थोड़ा सा नीचे उतर आएंगे, हमें जस्ट डाउन होना है, नीचे उतरना है, और फिर हमें डायगोनली चलना है। जब हम टॉप पे आ जाएंगे तो टॉप का रूल क्या है, यही वाला रूल है, डाउन राइट। तो एकदम से डाउन आइए और राइट हो जाइए, तो ये आपका इलेवन हो गया, फिर आपका ये डायगोनल में ट्वेल्व हो गया। ट्वेल्व के बाद आप सीधे लेफ्ट आए, अप हो गए, ये आपका थर्टीन हो गया, डायगोनल में फोर्टीन हो गया। आगे जगह नहीं है इसलिए नीचे फिफ्टीन आ गए, ठीक है। फिफ्टीन के बाद देन आप सिक्सटीन पे चले गए, ये आपका 16 हो गया, देन 17, देन 18 और देन 19। मतलब आपको चलना डायगोनली है, जहां तक पॉसिबल हो आपको डायगोनल चलना है। अब 19 के बाद डायगोनल नहीं है तो सीधे नीचे आइए और यहाँ 20 आ जाइए, 20 के बाद फिर डायगोनल नहीं है तो सीधे लेफ्ट आइए, अप हो जाइए, 21, 21 के बाद डायगोनल नहीं है तो नीचे उतरिए, 22, 23, 24। बस यही दो या तीन रूलों से पूरा मैट्रिक्स आप भर सकते हैं, आपका 26, 27, 28, ठीक है। 28 के बाद में अब यहां तो जगह है नहीं, तो नीचे आ जाइए, 29, 30, टॉप पे होते हैं तो जस्ट नीचे आ जाते हैं, 31, देन 32, 33, 34, 35, नीचे आ गए, 36, 37, लेफ्ट होके ऊपर हो गए, 38, देन आपका 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48 और लास्ट वैल्यू 49। अब यदि आप इसको सम करेंगे तो ये एक तरह का आपका मैजिक स्क्वायर है, इट इज ए मैजिक स्क्वायर 7x7 का। तो यदि आप इसको हॉरिजॉन्टली सम करेंगे, है ना, तो भी आपको सेम वैल्यू मिलने वाली है। मतलब जैसे 1 to 49 है, तो 1 to 49 का सम कितना होगा, 49 into 50/2, है ना, ये 25 बार आपका डिडक्ट हो गया तो कितना आ गया, 25, 25 into 9, 225, 25 चौका 100, ठीक है, 1225 आएगा, डिवाइड बाई 7, 7 1 7, 52, 7, 7 49, 7 5 31, 75। ये टोटल आपका आएगा, ये 175 आएगा, टोटल करके देख सकते हैं, इन सातों फिगर को आप जोड़ेंगे तो 175, अगेन 175, सब आपको 175 मिलने वाला है सातों जगह पर। इसी तरह से या कॉलम वाइज टोटल करेंगे तो भी आपको 175, 175, हर जगह आपको 175 ही मिलने वाला है, ठीक है। एक और खास बात है इसकी, यदि आप इसको डायगोनली टोटल करेंगे, है ना, यदि आप इसको डायगोनली यानी कि 30, 47, 8, 25, 42, 3 और 20 डायगोनल एलिमेंट है, है ना, इस डायगोनल का यदि आप टोटल करेंगे तब भी आपको 175 ही मिलेगा। सिमिलरली यदि आप इस दूसरे डायगोनल का टोटल करेंगे, इस दूसरे डायगोनल का भी आप टोटल करेंगे तो भी आपको 175 ही मिलेगा। सो दैट्स व्हाई द मैजिक स्क्वायर, चाहे आप इसको हॉरिजॉन्टली जॉइन करें, टोटल करें, चाहे वर्टिकली टोटल करें,
चाहे डायगोनली टोटल करें, देन यू विल गेट 175। तो अब आप जो क्वेश्चन था उसको आप आंसर दे सकते हैं कि पहले वाले सन को, फर्स्ट सन है ना, उसको हम ये वाली काउ दे सकते हैं, 30 नंबर वाली, 39 वाली, 40 वाली, 1 वाली, 10 वाली, 19 वाली, 28 वाली, ये हम किसको दे दें, फर्स्ट बेटे को दे दें, और ये सेकंड रो हम किसको दे दें, सेकंड को, थर्ड को, फोर्थ को, हम सेवंथ सन को दे सकते हैं, है ना, इस तरह से डिवीजन हो सकता है। दिस इज वन आंसर। हम ऐसा भी कर सकते हैं कि फर्स्ट कॉलम हम पहले को दे दें, सेकंड को दे दें, है ना, ये पहला कॉलम पहले बेटे के लिए, दूसरा दूसरे के लिए, सातवां सातवें के लिए, पांचवा पांचवें के, लाइक दैट। तो इस तरह से आपको दो तरह के आंसर्स आप डिवीजन कर सकते हैं। तो आई थिंक सॉल्यूशन मैनुअली सॉल्यूशन तो कुछ इस तरह से हम लोग करते थे, आप लोगों को याद नहीं रहा है हमारी एग्जाम्स में या क्वेश्चंस ये हुआ करता है। तो अब इसी काम को मान लीजिए मुझे मैटलैब के थ्रू करना है, यहां तक कोई डाउट तो नहीं है, मैं वापस मैटलैब विंडो पे जा रहा हूं। हाँ जी, मुझे सुन पा रहे हैं आप लोग? Yes, sir. हाँ, तो अब ये इसमें कोई डाउट नहीं है ना, ठीक है। अब मैं जा रहा हूँ वापस, इसको मैं बंद कर रहा हूँ और मैं मैटलैब विंडो शेयर कर रहा हूँ, हमारा टाइम भी हो रहा है लैब का, तो जस्ट मैं एक कमांड बता करके अपनी बात फिनिश करूंगा। सो आई एम गोइंग टू द मैटलैब विंडो, ये मैंने शेयर किया और मैं मैटलैब विंडो में आ गया। मैटलैब विंडो में मैंने पहले सीएलसी चला दिया, सीएलसी से स्क्रीन हो गई। अब देखिए मेरी एक कमांड चला रहा हूँ मैं, उस कमांड का नाम है मैजिक, और मुझे मैजिक कितने का बनाना है, 7 का बनाना है। तो मैंने ब्रैकेट में 7 दिया, क्या आंसर आ रहा है आपका बताइए, मैजिक स्क्वायर मिल रहा है। तो वही मैजिक स्क्वायर जो अभी हमने मैनुअली बनाया था, वही मैजिक स्क्वायर आपको सिर्फ मैजिक 7 करने से मिल जा रहा है। आर यू गेटिंग, है ना। इसी कमांड को यदि आप मैजिक 11 बनाना चाहते हैं तो आपका 121 का भी मैजिक बन जाएगा, है ना। यदि आप इसको इवन नंबर में भी बनाना चाहते हैं, है ना, मान लो आप 8 का मैजिक बनाना चाहते हैं तो 8 का मैजिक बन जाएगा। यदि आप 4 का मैजिक बनाना चाहते हैं तो 1 to 16 का मैजिक बन जाएगा, ठीक है। और ये सब मैजिक वही होंगे, हॉरिजॉन्टल, वर्टिकल, डायगोनल, सभी का आंसर इक्वल होगा। तो मेरे ख्याल से आप लोग थोड़ा सा समझ पाए मैजिक। और आज हमने 5-6 कमांड्स की हैं, टाइम हो गया है, अब बस क्वेरी का टाइम है, यदि कोई क्वेरी है तो आप पूछ लो, अदरवाइज आई विल एंड द लैब क्लास। शेयर करता हूँ, 47 पार्टिसिपेंट्स हैं मेरे साथ। टोटल स्ट्रेंथ कितनी है सेक्शन में? 63 62 47 15 लोग नहीं है ना, या ज्वाइन करके जा चुके हैं, ऐसा भी हो सकता है। चलिए जो भी है सभी बना लीजिएगा। हाँ, तो कोई क्वेरी हो तो बताइए, अन्यथा आई विल एंड द लैब। हाँ जी राहुल शर्मा, एंड करें सर, एक मिनट रुक जाइए सर। हाँ बोलिए सर, डिस्कनेक्ट हो गया था मेरा बीच में सर, एक मिनट रुक जाइए। हाँ हाँ मैं रुका हुआ हूँ, अब यदि मैं लैब जाएगी तो अपने आप ही जाएगी, कोई और शुरू करेगा ना, क्योंकि 3:02 हो चुके हैं सर। हाँ बोलिए सर, जो रीशेप है उसमें नंबर ऑफ एलिमेंट्स जो होते हैं बराबर होने चाहिए? नहीं, नॉट नेसेसरी, बस इवन नंबर वो ऐसे होने चाहिए कि डिवीजन हो सके, प्राइम नंबर्स में ना हो, है ना सर। जैसे 5x5 की मैट्रिक्स है, ठीक है, उसके उसको अगर हमें रीशेप करना है 4x5 में, नहीं 4x5 तो 20 एलिमेंट्स हुए ना, और 25 एलिमेंट्स को आप रीशेप कर सकते हो 5x5 में या फिर 1x25 में, है ना। हाँ सर वही पूछ रहा, मतलब एलिमेंट्स नहीं बदलने चाहिए? नहीं, टोटल एलिमेंट्स वही होने चाहिए, उस मैट्रिक्स को ही तो आप रीशेप कर रहे हो, तो यदि उसके अंदर 25 एलिमेंट है तो रीशेप करने के बाद भी 25 ही एलिमेंट रहेंगे, ओके। यदि आप 20 का अलग से रीशेप करना चाहते हो तो पहले आप 25 में से 20 एलिमेंट एक्सट्रैक्ट कर लो, है ना, एक्सट्रैक्ट करने की हमारे पास कमांड्स हैं, हम एडिट कर सकते हैं। तो पहले 25 में से 20 बाहर निकाल लो और फिर उन 20 को रीशेप कर लो, दैट इज पॉसिबल, ओके। तो आप क्या रीशेप पे कट गए थे, उसके बाद ये पजल नहीं देखी आपने? हेलो, आप शायद म्यूट हैं, आपकी आवाज नहीं आ रही है। हाँ
हेलो सुन पा रहे हैं सर? वो दोनों दो लोग हैं। अच्छा दो लोग हैं तो वो ठीक है फिर, है ना? क्लोज करते हैं। थैंक यू वेरी मच, थैंक्स फॉर लिसनिंग।